हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज का नुस्खा है पुरानी से पुरानी खांसी, जुकाम, बुखार, जमा हुआ बलगम और उससे आने वाली बुखार कैसे ठीक करें। तो टॉपिक यही है, वीडियो शुरू करते हैं। अदरक 1.5-2 इंच का टुकड़ा लें, कद्दूकस करके पतीले में डाल दें और उसके अंदर 2 गिलास पानी डाल दें। 4 इलायची के दाने निकाल कर कूट कर डाल दें। धीमी आंच पर धीमे धीमे पकने दें। इसके बाद डालना है 2 चम्मच अजवाइन। 2 चम्मच अजवाइन डाल दें, बिल्कुल धीमी आंच पर पकने दें। उसके बाद 1/4 चम्मच दालचीनी, या पाउडर ना हो तो आधा इंच का टुकड़ा तोड़कर डाल दें। 4 लौंग कूट कर डाल दें। बिल्कुल धीमी आंच पर पकने दें। धीरे धीरे पकने दें। तब तक पकने दें जब तक कि वो पानी 2 गिलास से 1 गिलास ना रह जाए। जब लगे कि अब 1 गिलास रह गया है तो उसको नीचे उतार लें, गैस बंद कर दें और छलनी से छान कर उसको 2 गिलासों में बराबर मात्रा में रखें, यानी उसके 2 हिस्से कर लें। आधा गिलास अभी पीना है, सुबह नाश्ते के 1 घंटा बाद पी लें। इसके अंदर चाहो तो सिट्टे वाली मिले तो ठीक है, नहीं तो धागे वाली मिश्री हो। चीनी नहीं मिलाना, नहीं तो फिर गुड़ मिला लो काले रंग का, और गुड़ मिलाकर पी लो चाय की तरह गरम गरम। बाकी आधा बचा हुआ शाम को रात के खाने के 1 घंटा बाद पीना है। कैसे पीना है, उसको भी इतना गर्म करना है कि उबलने लगे। अब दोबारा से कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है उसमें। उबलने लगे उसके बाद नीचे उतार कर गिलास में डालकर मिश्री या गुड़ मिलाकर चाय की तरह पिएं। ऐसा सुबह शाम 3-4 दिन करें और इसके बाद पीने के बाद 1 घंटा तक ना ठंडा पानी पीना, ना कोई ठंडी चीज़ खानी, आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक वगैरह और दूसरी चीज़ें, पूरी, पकोड़ा, समोसा, कचौरी, खट्टी चीज़ें, चटनी वगैरह बिल्कुल बंद। तभी रिज़ल्ट देगा ये। और फिर रिज़ल्ट देगा, कैसा रिज़ल्ट मिला ये मेरे कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना। और अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। बहुत लाभप्रद नुस्खा है। और चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों को भी बोलना कि चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो आगे के लिए आपको आने वाले वीडियो मिलते रहेंगे। धन्यवाद।